नमस्कार। मेरा नाम राजीव है और आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल इंडिया फर्स्ट में। आज मैं आप सभी के लिए एक नई वीडियो लेकर आया हूँ और वीडियो तो आज का टॉपिक हमारा है एसी ज्यादा यूज करने से हमारे हेल्थ पर क्या असर पड़ता है। तो वीडियो शुरू करने से पहले मेरी आप सबसे रिक्वेस्ट रहेगी इस वीडियो को ज़्यादा से शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर दबाएं। तो टॉपिक पर आते हैं। सीजन ऐसे चल रहा है, गर्मियों का मौसम है। इस मौसम में एसी का ज्यादा इस्तेमाल होता है, लेकिन जितना हम ज्यादा एसी का यूज करते हैं उतनी हमारे इसके हेल्थ पर बहुत बुरे प्रभाव, स्वास्थ्य पर हमारे बुरा असर पड़ता है। क्या होता है, सबसे पहले जो लोग ज्यादा यूज करते हैं उन्होंने महसूस भी किया होगा। मैं बस आपको थोड़ा याद दिला। सबसे पहले तो क्या होता है, ज्यादा एसी का यूज करने से सिर भारी भारी होता है, सर दर्द होता है। जब हम एसी के अंदर बैठे और एकदम से बाहर सर दर्द होता है या एकदम से एसी में सर दर्द होता है, लेकिन सर भारी तो हमेशा रहता है। आलस, हमारे शरीर में आलस रहता है, ऐसा लगेगा हमारी इम्यूनिटी वीक हो जाती है। आप कभी भी देखें, जो लोग एसी का ज्यादा यूज करते हैं इम्यूनिटी हमेशा वीक ही, जो लोग जल्दी बीमार होते हैं, छोटी सी चीज जरा सा मौसम बदला बीमार होता है, कुछ भी गलत खा लिया तो उसका असर होता है, उनकी इम्यूनिटी वीक हो जाती है। चीज जैसे जो लोग ज्यादा एसी में बैठते हैं उन्होंने महसूस किया होगा आंखों में ड्राइनेस रहती है, इसीलिए होती है, बार बार समझ करता होता है, इसीलिए होता है मुश्किल रहती है। इसकी होती क्यों, एसी जब चलता है तो वो घर के अंदर या जहाँ भी चलता है, घर के अंदर हो, कार में हो, कहीं भी, एसी का काम होता है हवा के अंदर से मॉइस्चर को सोख लेना, उससे को अलग कर देना। और उस एरिया की जो हवा होती है वो ड्राई होती है, ड्राई हवा हमारी आंखों में लगती है तो हमारी आंखों में जो मॉइस्चर होता है वो सूख जाता है, इसलिए हमारी आंखों में जलन होती है, हमारी स्किन ड्राई हो जाती है। जो लोग एसी में ज्यादा बैठते हैं उन्होंने महसूस किया होगा तो उसके जो सूखी सूखी लगती है, बहुत फटे होंगे, चाहे कोई भी चीज उनके बहुत फटे हो रहते हैं, तो हमेशा कुछ ना कुछ लगाना पड़ता है। क्या होता है, और भी बहुत सारी प्रॉब्लम्स होती हैं इम्यूनिटी से रिलेटेड है, क्योंकि हमारी इम्यूनिटी वीक हो गई। इसमें एक चीज और होती है, देखा होगा कुछ टाइम के बाद एसी की गैस जो है निकल जाती है, लीक हो जाती है, तो फिर से गैस लीक भी कर पाऊंगा। जो लीक होती है वो धीरे धीरे होती है, महसूस होता नहीं, लेकिन वो गैस बहुत ज्यादा नुकसान होता है, इतना ज्यादा नुकसान होता है, कैंसरस होती है, इतने सारे नुकसान है। इसलिए हमें एसी जितना कम से कम हो सके उतना कम से कम इस्तेमाल करें। जब बहुत ज्यादा जरूरत हो तब एसी को, वीडियो अगर अच्छी लगी उसको शेयर करें, लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।